हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर Realme मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है या स्पीकर नॉट वर्किंग वाली प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे इसे सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर वॉल्यूम मिलेगा, यहाँ से वॉल्यूम चेक कर लेना है। अगर ये वॉल्यूम कम रहता है तो भी साउंड कम आता है, तो आप सभी वॉल्यूम को यहाँ से फुल कर देना। अब यहाँ से अगर कोई प्रॉब्लम रहेगी तो सही हो जाएगी। इस तरीके से आप सही कर सकते हैं। अगर फिर भी सही नहीं होगा तो मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे आएंगे तो यहाँ पर बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिलेगा। अब देखिए, इस पर क्लिक करने से क्या होगा, आपके मोबाइल की जो सेटिंग है, नेटवर्क सेटिंग है, वो रीसेट हो जाएगी और कुछ भी डिलीट नहीं होगा। जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, फ़ोन नंबर, डॉक्यूमेंट, फाइल कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है और लॉक स्क्रीन का पैटर्न या पासवर्ड डालकर ओके कर देना है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, और आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग में आकर सर्च बार में क्लिक करके लिखना है रीसेट। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ जाएंगे। फिर यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। तो इतना आप जैसे ही कर लेते हैं, अब अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, या फिर आप चाहें तो स्विच ऑफ करके स्विच ऑन भी कर सकते हैं। इतना कर लेने के बाद एक बार फिर से वॉल्यूम बटन को दबाकर चेक कर लेना है वॉल्यूम को। अगर एक कम रहेगा तो फिर से इसे फुल कर लेना। अब जो भी प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।